भूकंप के प्रभाव। मैम, क्या भूकंप के दौरान इमारतों की दीवारें भी गिर जाती हैं? हाँ, यदि इमारतें कमजोर होती हैं तो इमारतों तथा घरों को भारी नुकसान होता है। मनुष्य तथा जंतु घायल हो सकते हैं, यहाँ तक कि मर भी सकते हैं। संपत्ति को भारी नुकसान पहुंचता है, यहाँ तक कि भारी भूकंप के दौरान बांधों में भी दरारें आ जाती हैं तथा वे टूट जाते हैं। बांधों के टूटने के परिणाम स्वरूप बाढ़ आ जाती है।